हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल माय रेसिपीज़ फॉर फूडीज़। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ काढ़ा रेसिपी। ये काढ़ा सर्दी और खांसी में बहुत ही आराम देता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। काढ़ा बनाने के लिए मैंने 10 से 12 गोल मिर्च के दाने लिए हैं। मैंने 5 साबुत लौंग लिया हुआ है। एक टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है। एक छोटा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया हुआ, जिसे मैंने अच्छे से धोकर छील लिया है। एक भगोने को मैंने गर्म किया है और उसमें मैं मसालों को भूनने के लिए 2 मिनट के लिए डाल रही हूँ। लो फ्लेम पे मैंने 2 मिनट डाला हुआ है मसालों को। बस 2 मिनट बाद ही मैंने मसालों को बाहर निकाल लिया है। अब मैं अदरक को भी 5 सेकंड के लिए आंच पर भून रही हूँ, दोनों साइड से। बस 5 सेकंड में ही मैंने अदरक को गर्म कर लिया है। अब मैं अदरक को छोड़कर बाकी मसालों का पाउडर बनाऊंगी। मैंने मसालों का पाउडर बना लिया है। अब मैं अदरक को ग्रेटर से ग्रेट करूंगी। मैंने अदरक को ग्रेट कर लिया है, लेकिन मुझे अच्छे से पिसा हुआ अदरक चाहिए, इसलिए मैं इन्हें फिर से पीस रही हूँ। अदरक मेरे सॉफ्ट पीस चुके हैं। अब मैं इनको एक बाउल में पाउडर के साथ मिक्स कर रही हूँ। अब मैं इसमें 1 चुटकी हल्दी डाल रही हूँ, 1 चुटकी नमक डाल रही हूँ। मैं 2 चम्मच शहद डाल रही हूँ इसमें। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, ये चटनी की तरह बन गया है। इस चटनी को अगर आधा चम्मच गर्म पानी के साथ रात में खाएंगे तो सर्दी खांसी नहीं होगी। दोस्तों, आजकल कोरोना का टाइम चल रहा है, इसलिए या तो इसे ऐसे लीजिए या काढ़ा बनाइए। काढ़ा बनाने के लिए 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच चटनी को डालिए, अच्छे से मिक्स कीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको रात में सोते टाइम 1 कप पी लीजिए।